एक घर में एक तेज बिल्ली रहती थी जो रोज चूहों को पकड़ने की कोशिश करती थी। एक दिन उसने एक छोटे से चूहे को पकड़ लिया। चूहे ने कहा, बिल्ली दीदी मुझे छोड़ दो, एक दिन मैं तुम्हारे काम आऊंगा। बिल्ली हंस पड़ी, तू और मेरे काम आएगा। फिर भी उसका दिल पिघल गया और उसने चूहे को छोड़ दिया। अगर कहानी पसंद आ रही हो तो लाइक करो, ऐसी कहानियों के लिए सब्सक्राइब भी करो। कुछ दिनों बाद बिल्ली एक जाल में फंस गई। वहीं चूहा आया और उसने जाल को कुतर दिया। बिल्ली आजाद हो गई और उसे समझ आ गया, कभी किसी को कमजोर मत समझो। ऐसी ही और कहानियों के लिए सब्सक्राइब जरूर करो।